welcome to Incredible Achievers, Brands and Leaders, a show where we bring you stories of extraordinary brands that have become achievers in their respective fields. On the show today, we are exploring the journey of a company that was launched to fill the need gap of packing and moving effortlessly. Based on personal experiences and built with constant innovation over many years, today Agarwal Packers and Movers has a formidable name in the Indian transport and logistics space. Changing houses, shifting cities, moving locations. The process of packing up your belongings and relocating has never been an easy task. Precious time and energy are wasted, and more often than not, belongings are damaged in the process. Enter Agarwal Packers and Movers, one of the largest logistics companies in India, which is taking charge and helping people pack and move in a safe and timely manner. Welcome to Incredible Achievers, Brands and Leaders, sir. Thank you. When and how did the journey of Agarwal Packers and Movers begin? In fact, if I go to the past, I left my Indian Air Force in 1986. After leaving my defense service, so I thought I should do something new, because once I was in Indian Force, I find that is the most painful area for the defense officers. This is only shifting. And I shared this idea with my brother, Mr. Rajendra Agarwal. Then he said, it's the best. Aur dono ne milkar 1987 mein humne ek company ka naam rakha, that's called Agarwal Packers Movers. Later on, it's Change to Agarwal Packer Motors Limited. Right. So, aapne shuruaat ki with shifting household goods. Today, what all do you do? What is the range of services that you offer? 1987 mein, we had only started the moving service, household moving. Last mein dekha ki moving mein ek apne aap mein, like you know, packing moving mein ek apne aap mein alag dhang ka kaam hai. To uske baad ab dekha ki the moving aur packing, isse aur commercial moving aur packing mein कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है. तो 91 में वी हैड स्टार्टेड कॉमर्शियल पैकिंग, और 95 और 4 के एंड में जब देखा कि हिंदुस्तान के अंदर जो मूविंग ओपन व्हीकल में ज़्यादा होता था, तो अगर विदेश में देखते थे कि एवरी वन वॉज ऑल द ट्रक्स वर इन द क्लोज बॉडी और कंटेनर्स. तो 94 एंड दिसंबर के अंदर हमने सबसे पहला एक ट्रक बनाया था क्लोज बॉडी, जिसको हम कह सकते हैं कि हिंदुस्तान के अंदर जब आज आपको रोड के ऊपर ट्रक से क्लोज बॉडी दिखते हैं, तो पहला ट्रक का भी नाम लोगे तो हमारे पास ही था. अच्छा, सो ये आइडिया आपको कहाँ से आया उस टाइम? सबसे पहला क्लाइंट था हमारा सैमसंग इंडिया लिमिटेड. जब इंडिया में वो आए थे, तो जब उनका पेनफुल एरिया देखा, क्योंकि उनके सेल रिटर्न बहुत आते थे, तो उसमें एक ही था कि भाई सेल रिटर्न आते क्यों हैं? वो ओनली बिकॉज ऑफ ओपन व्हीकल में जाते हैं. ओपन व्हीकल को जब बंद करना होता था, तो ओपन व्हीकल के ऊपर एक आदमी को दौड़ना पड़ता है रस्सी बांधने के लिए, उससे उनका लॉस होता था. तो जब क्लोज बॉडी बन जाएगी, रस्सी मारने का चक्कर ही खत्म. तो वहाँ से ही आइडिया आया, और उनके लिए एक गाड़ी पहले बना कर दी, और वो फिर बाद में कॉमन बन गई. Established in 1987, Agarwal Packers and Movers has grown to become one of the finest and unparalleled service providers in the packing and moving industry. It not only caters to household shifting, but also provides exceptional services for corporate and international transfers. The company is constantly innovating and coming up with new solutions to provide superior services to its customers. You have had many innovations all over the decades, all sorts of innovations over the years. Your latest innovation is called a trucking cube. जी. What is this and what does it do? सबसे पहले मैंने कहूँगा कि ट्रकिंग क्यूब का जन्म क्यों हुआ, इसका क्यों हमारे को जरूरत पड़ी. जब हम 25-26 साल हो गए थे अग्रवाल पैकर मोर में, अग्रवाल पैकर मोर लिमिटेड को एक कंपनी विद इनोवेशंस के नाम से जाना जाता है. ट्रकिंग क्यूब का जन्म मेरा क्यों हुआ, हिंदुस्तान के अंदर जब हमने देखा कि जो एक बहुत बड़ा सेगमेंट्स है, वो डायरेक्ट एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए वो किसी ट्रांसपोर्ट के गोडाउन के माध्यम से आता है. जैसे आपका कोई पूरा ट्रक नहीं है, हाफ ट्रक है, 1/3 है, 1/4 है, तो आप पूरे ट्रक का किराया नहीं दोगे. तो वो सामान, वो गुड्स, कॉमर्शियल गुड्स, वो ट्रांसपोर्टर्स अपनी छोटी गाड़ियों में पिकअप करेंगे, और पिकअप करने के बाद अपने वेयर हाउस में लेकर आएंगे.
वेयरहाउस में लाने के बाद उसको कंसोलिडेट करते हैं एंड ऑफ द डे, राइट, ताकि वो छोटा सामान, भारी सामान, हल्का सामान सारा मिक्स हो जाए और एक ट्रक में लोड होकर डेस्टिनेशन में चला जाए। डेस्टिनेशन में जाकर फिर वो उतरेगा, वो उतरने के बाद फिर कंज्यूमर के या जहाँ स्टोर हो गए वहाँ पर ये डिलीवरी होने चला जाता है। दैट मीन्स एक ट्रांसशिपमेंट मेरा यहाँ हो गया, एक ट्रांसशिपमेंट वहाँ हो गया। नंबर टू, जब ये ट्रांसशिपमेंट होता है तो उस ट्रांसशिपमेंट के अंदर ट्रांसपोर्ट में इतना वो ज़्यादा ध्यान नहीं देते कि मैं किसके साथ कौन सा सामान क्लब करूँ, कौन सा सामान एडजस्ट करूँ। एक ही दिमाग में होता है कि भारी सामान नीचे, हल्का सामान ऊपर। आज सपोज करो भारी सामान मेरे पास साबुन है, सोप्स है, डिटर्जेंट है, मैंने वो नीचे डाल दिया। हल्का सामान मेरे पास कोई बिस्किट्स है, चिप्स है और इस तरह का कोई खाने का सामान है, वो हल्का सामान मैंने ऊपर डाल दिया और इस कंसोलिडेट कर मैं कलकत्ता लेके चला गया दिल्ली से या बेंगलोर लेके चला गया। एंड आफ्टर 4 to 5 days जब इस सामान को मैं वहाँ से निकालता हूँ और डिलीवरी करने के लेके जाता हूँ तो ये जो हल्का भारी की बजाय जिसमें साबुन और ये सब स्मेल्स आ जाएंगे होगा, तो ये एक फिनोमिना टेक्स प्लेस, दैट इज कॉल्ड रेंसाइड। रेंसाइड टेक्स प्लेस, जब रेंसाइड टेक्स प्लेस मीन्स उसके अंदर उसी दिन एक तरह से कह सकते हैं कि ये प्रोडक्ट ऑलरेडी डेड हो चुका, नॉट टू बी कंज्यूम्ड। तीसरा, हमारा जब ट्रक हम लेके जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह, बहुत अच्छी तरह पहुँच जाते हैं, मगर 100 में से गलती से एक ट्रक रास्ते में ब्रेक डाउन हो गया। ब्रेक डाउन भी ऐसा हो गया कि जो इंजन का ब्रेक डाउन हो गया। उस ब्रेक डाउन के कारण हमारे पास ट्रांसपोर्ट के पास एक ही साधन होता है कि दूसरा ट्रक लाओ, वो सामान उसमें से निकाल कर दूसरे में डाल दो। तो रास्ते के ब्रेक डाउन के कारण जब सामान दूसरे में शिफ्ट होता है तो उसमें डस्ट, मर्ड, कीचड़ और जिस तरह से लोडिंग फैक्ट्री में करके लाते हैं वो लोडिंग वहाँ पर नहीं हो पाती। तो ये सारा फिनोमेना तीनों चीज़ों के हिसाब से जब हमने कोशिश की कि इनको अवॉइड कैसे करें, बट इनिशियली लग रहा था इट इज़ अनअवॉइडेबल, बट लास्ट में हमने देखा कि इट्स वेरी मच अवॉइडेबल। तो हमने सोचा कि इस ट्रांसशिपमेंट को ही जीरो करें। अब ट्रांसशिपमेंट को जीरो करने के लिए एक ही चीज़ ढूंढी कि जब रास्ते में गाड़ी ख़राब होती है उससे सामान दूसरे से निकाल कर जो ट्रांसशिपमेंट में सामान टूटता है तो बेटर वो जो कंटेनर है, जो बॉडी है ट्रक, उसको एक आप डिटैचेबल बना लो, वहाँ से ख़राब होता है तो दूसरे में रख दो। तो हमने क्या किया कि ऐसे डिटेचेबल कंटेनर बना लिए जिसका नाम दिया क्यूब्स। ये तो मेरा रास्ते में गाड़ी ख़राब होने का हुआ। फिर मैं सोचा कि चलो ये तो हो गया, जब स्मॉल स्मॉल पार्सल्स आते हैं, छोटे कंसाइनमेंट आते हैं जो हाफ गाड़ी के हैं, 1/3 गाड़ी के हैं, 1/4 गाड़ी के हैं, वह तो ट्रांसपोर्ट के गोडाउन में जाएंगे, उसको कैसे ट्रांसशिपमेंट बचाए। इसी कंटेनर को जो हमने बड़ा बनाया था इसको डिफरेंट साइज का बना दिया। अब जिसका भी जैसा सामान होता है वो अपनी कैलकुलेट करे, यदि वो कैलकुलेट नहीं कर पाता तो मेरे साइट पे जाए, वहाँ पर कैलकुलेटर लगा हुआ है, लेट इनपुट लेंथ, विड्थ, हाइट, तो उसको अपना एक क्यूबिक फीट मालूम हो जाएगा, उस क्यूबिक फीट के साइज का कंटेनर मेरे से डिमांड कर सकता है, तो हम उतना ही चार्ज लेंगे जितना उसका स्पेस कवर करता है। एंड यू've लिटरली सीन द एवोल्यूशन ऑफ transport and logistics industry for almost 3 decades now. So, what were the challenges in your initial days or aaj aapke challenges kitne different hain? Starting mein challenge ye tha ki hum kaise khade honge? Ye industry hai nahi, ye industry ko banaye kaise? Logo ka mindset kaise kare? Kyunki packing moving bhi unka haq hai, wo packing moving se hi bhejna chahiye. Kyunki unke dimag mein tha ki packing moving industry mehengi hogi aur dena bahut affordable nahi hogi. तो पहले उस माइंडसेट से बाहर का है उन लोगों को, तो इनिशियल के अंदर इट्स वेरी मच अफोर्डेबल और आप लोग को जितना पेनफुल का जो आप एक काउंट करोगे और हमारी से भेजोगे तो इट्स चीप, वो एक इंडस्ट्री थी। अब दूसरा जब इंडस्ट्री बन गई तो सबसे बड़ा चैलेंज जो हमारे सामने आ रहा है वो ये आ रहा है कि जैसे कि आज अग्रवाल पैकर मूवर्स एक ऐसा ब्रांड बन गया कि हर आदमी चाहता है कि मैं इनके नाम से ही काम कर लूँ। दूसरा चैलेंज क्या आ गया हमारा, क्योंकि आजकल जो जिसको भी कहीं जाना होता है तो सर्च इंजन द बेस्ट वन, कोई लोग मेरा नाम, नंबर, फ़ोन नंबर याद नहीं करते क्योंकि याद रहता भी नहीं है, बट दे नो दैट शिफ्टिंग करना है तो अग्रवाल मोर से करना है, अग्रवाल पैकर मोर लिमिटेड से करना है। राइट, बट सर मुझे बताइए एज अ कंज्यूमर इफ आई एम लुकिंग फॉर योर कंपनी जी, हाउ डू आई फाइंड इट, हाउ डू आई नो दैट दिस इज द ओरिजिनल अग्रवाल पैकर्स एंड मूवर्स? अब हमने एक बहुत बढ़िया सिस्टम बनाया है कि बिकॉज हमारे पास अभी 1200 ट्रक्स हैं और 2000 हमारे पास कंटेनर्स हैं जिसको हम क्यूब कहते हैं, तो हमने अब जो नई पहचान बनाई है, कंज्यूमर को अवेयरनेस भी कर रहे हैं थ्रू मीडिया, थ्रू टीवी, थ्रू सो एंड सो, तो उसमें हमने क्या किया, एक लोगो रखा है
जिसका मैं उसमें अपना ये ड्रेस पहनकर एक आर्मी की मेरी जो रिटायर्ड की जो टोपी है वो पहनकर मैं आता हूँ और उसमें एक वर्ड कहता हूँ, ए है तो एश्योरेंस है। तो वो एक पहचान बनी है कि जिसके ऊपर इस फौजी की लोगो है और हमारा ए का लोगो है, तो वो अग्रवाल पैकर मूड्स लिमिटेड है। And today, what is the sort of infrastructure that you boast of in terms of vehicle fleet, in terms of warehousing space? Tell us about that. हम जब स्टार्ट की थी यात्रा, मैंने बताया कि इट वॉज जस्ट सिंगल ऑफिस, सिंगल मैन, सिंगल स्टाफ। उसके बाद हमारी जो इनोवेशन की जर्नी बढ़ती गई, क्लाइंटों ने हमारे को सिखाते गए, क्लाइंट के कारण हम यहाँ बैठ गए। तो आज हिंदुस्तान के अंदर वो बढ़ते बढ़ते, इफ आई एम टॉकिंग अबाउट मेरी आज की सिचुएशन, 103 हमारे ऑफिस है पूरे इंडिया के अंदर, 62 कंट्रियों में हमारे अपने एकदम नॉमिनेटेड एजेंट्स है, उनसे हमारा मटेरियल आता भी है, हम बाहर भी भेजते हैं। इंटरनेशनल का मार्केट हमारा काफ़ी बढ़ा है अभी रिसेंट 3 सालों के अंदर, और 1200 हमारे ओन ट्रक्स हैं जो कंपनी के नाम से हैं। 1000 ट्रक्स ऐसे हैं जो अटैच हैं, जो हम जनरली जब भी जरूरत पड़ती है तो यूज़ करते हैं। 2000 कंटेनर हैं पोर्टेबल, जिसको हम क्यूब्स कहते हैं, वो हमारा स्ट्रेंथ है। और 5000 प्लस पीपल आर वर्किंग विद अस एज ए ट्रेंड मैन पावर, वो सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है। मूविंग टुवर्ड्स अ ब्राइटर फ्यूचर फॉलोइंग द पाथ दैट लीड्स टू ग्रेट सक्सेस, अग्रवाल पैकर्स एंड मूवर्स इज लीविंग नो स्टोन अनटर्न्ड इन ऑर्डर टू मेंटेन इट्स स्टैंडर्ड एंड पोजिशन ऑफ बींग वन ऑफ इंडियाज फाइनेस्ट ट्रांसपोर्ट एंड लॉजिस्टिक्स प्रोवाइडर्स। That was a part of the exciting journey of Agarwal Packers and Movers. Let's take a short break at this point. On the other side, we'll find out how the company keeps its employees as well as its customers happy and satisfied at all times. You're watching Incredible Achievers, Brands and Leaders. Welcome back to Incredible Achievers, Brands and Leaders. In the highly competitive space of transport and logistics, one company that has constantly stayed ahead of the curve is Agarwal Packers and Movers. And one of the biggest reasons for its immense success has been its philosophy of always putting people first, whether it's employees or customers. The people who make Agarwal Packers and Movers the resonating name that it is today are Maliks of the company in their own right. They are constantly strategizing and coming up with innovative solutions to build the brand further. The company in turn allows them to act freely in taking decisions and takes a great interest in their well-being. Tell us about the kind of team building and the culture building exercise that you have within your company. हमारे पूरा हिंदुस्तान को हमने जो बांटा हुआ है वो कंप्लीट 4 रीजन में बांटा है। 4 रीजन के अंदर देन कम्स 18 स्टेट्स और 18 स्टेट्स 44 एरिया और देन 103 ब्रांच। तो हमारा सबसे तो बेस्ट पार्क है, जितने भी जो लोग काम करते हैं उनको एक ही कहा कि आप क्या हो। जनरली एक कंपनियों में चलता है कि ब्रांच मैनेजर, जिसको बोलते हैं BM, एरिया मैनेजर AM, रीजनल मैनेजर RM। हमने उनको कहा कि आप मैनेजर नहीं हो, बिकॉज आपको इंडिपेंडेंट यूनिट में एज ए डिसीजन लेना है। तो हमने एक कल्चर जो बनाया है, BM मीन्स ब्रांच मालिक, उसका डेजिनेशन ही ब्रांच मालिक है, AM मीन्स एरिया मालिक, RM मीन्स रीजनल मालिक। तो उनको एक जो सबसे बड़ा कल्चर है कि दे आर द मालिक ऑफ देयर पार्टिकुलर यूनिट, और जब मालिक कोई बन जाता है तो उसको सारा काम करने की, डिसीजन लेने की, ये तो मेरा एक तरह से उन लोगों को स्टार्टिंग में कैसे काम करे वो एक चीज़ है। दूसरा एक सबसे बड़ी चीज़ है कि जो हमारा ऑनगोइंग ट्रेनिंग है, एक एक चीज़ की ट्रेनिंग कि किस तरह से आप जब किसी का सामान पैक करेंगे, वहाँ पर लेडीज़ भी होगी तो आप कैसे क्लियर स्पेस देंगे उसको, वो एक एक चीज़ की ट्रेनिंग होती है। वंस यू गो आउट आफ्टर पैकिंग, तो कहाँ भी छोटा मोटा कचरा या कुछ बच जाता है गारबेज, उसको कैसे रख कर कहाँ तक रखोगे। जब आप बाहर निकलोगे तो किस तरह से आप, ऐसे सिक्योरिटी चेक होती है तो उसको कहोगे मैम यू कैन चेक इट, आई एम मूविंग आउट। तो एक एक कल्चर एक एक ऐसी चीज़ होती है जो सामने वाले को अपीलिंग करता है, लगता है कि यस इनकी अच्छी एक ट्रेनिंग है। एंड एज फार एज कंपनीज ब्रांडिंग इज कंसर्न्ड, व्हाट आर द सॉर्ट ऑफ एक्टिविटीज, व्हाट आर द सॉर्ट ऑफ मार्केटिंग एंड ब्रांडिंग एक्टिविटीज दैट यू टेक अप फॉर द कंपनी?
एक अच्छा ब्रांड क्या करता है, ही डज फॉर द क्लाइंट्स कंज्यूमर्स। राइट। तो मेरा जब हमारे कंपनी इन द इंटरेस्ट ऑफ द कंज्यूमर्स जब ये कहने आती है कि आप अपना जो प्रोडक्ट है बिफोर यू बाई चेक इट, क्योंकि ट्रांसपोर्ट के अंदर भी कहीं ना कहीं मैन्युफैक्चर गलती नहीं करता, इज वेरी मच मगर आपका जो आइटम है वो मैन्युफैक्चर अच्छा बनाता है और समटाइम्स अच्छा आप तक पहुंच नहीं पाता, उस पहुंच बनाने में और पहुंचाने में जो रोल है वो एक ट्रांसपोर्ट का है, और मैं एज ए एक्सपर्ट एज ए ट्रांसपोर्टर्स क्योंकि मैं ट्रांसपोर्ट के बारे में जानता हूँ कि उसमें क्या क्या चीज़ें हो सकती है, तो वो प्रोडक्ट एक्सपायर्ड बिफोर एक्सपायरी डेट हो जाता है तो प्लीज़ बिफोर यू बाई चेक इट वेदर इज एक्सपायर्ड और नोट, नोट विद द डेट बट विद पंचर्ड विद उसके ट्विस्ट होने से या उसके कहीं पिचकने से, तो वो मैसेज देकर हमारी कंपनी एक बल्क के अंदर कमिंग थ्रू टीवी थ्रू न्यूज़पेपर थ्रू मीडिया कि दोनों सेगमेंट्स को हम अवेयरनेस कैंप चला रहे हैं, एक तो यूजर्स पब्लिक एट लार्ज, दूसरा जो मैन्युफैक्चरर्स फूड एंड फार्मा जो बनाते हैं या इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम जो बनाते हैं उनको ये मैसेज देने आ रहे हैं कि भाई आपका प्रोडक्ट बहुत बढ़िया है और आपने हर क्वालिटी पे ध्यान दिया, मगर बढ़िया जब होगा जब ये कंज्यूमर तक बढ़िया पहुंचेगा। No job is too big or too small for Agarwal Packers and Movers. It specializes in executing packing and moving jobs across the country and even the world. Its clientele includes a wide variety of individuals and industries that keep coming back to them for their excellent services. The company's USP lies in providing customized packaging to clients and making their needs its own priority. I would like to say that it is the leadership of the organization which is highly customer focused, and they always look upon the problems from customer's perspective. And their chairman, Mr. Ramesh Agarwal, he not only takes a helicopter view, which a person in the top management has to take, he also goes into very deep micro details when it comes to creating a delight for the customer. Second point is they take care of all the stakeholders and ensure a win-win situation for everyone. Very important example of this would be that people generally invest in their fleet, machinery, equipment, but they forget the people who handle it. So his focus on the drivers, their welfare, and the kind of importance this group gives to the drivers who are finally responsible for moving the goods from one point to another point is very high, and they really take care of every stakeholder in the chain. So today in India, which are some of your biggest clients? हमारे दो segments हैं हमारे, एक like household shifting है, उसमें एक अलग तरह के clients हैं, पूरे हिंदुस्तान के जितने भी defense के officers जाते हैं, एक बड़ा एरिया वो हमारे साथ जाता है, बैंक ऑफिसर्स हमारे जाते हैं, एमएनसी हमारे साथ जाती है, लाइक इफ आई टॉक अबाउट एमएनसी के अंदर मारुति, सैमसंग, हिंदुस्तान लीवर का बिजनेस करते हैं और डाबर, दूसरा हमारे साथ जैसे गवर्नमेंट अंडरटेकिंग है एनटीपीसी, ओएनजीसी, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, एचपीसीएल, और तीसरा जितने हिंदुस्तान के आईपीएस, आईएएस, आईआरएस, दूसरा सेगमेंट है कॉमर्शियल जिसमें हम इंडस्ट्रियल गुड्स लेके जाते हैं, तो हमारा जो काम है वो हाई वैल्यू कंसाइनमेंट ले जाना ज़्यादा है, हाई वैल्यू का मतलब जिसकी वैल्यू ज़्यादा हो, तो हम जो आज अपनी अपनी मास्टरी है जिसमें अपने आप में हम पहचान बनी है वो बनी है इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम में, टायर इंडस्ट्री के अंदर, टेलीफोन्स, मोबाइल्स, ये जितना भी सेगमेंट्स है हाई वैल्यू उसका काम हम करते हैं। लॉजिस्टिक्स इज एन इंडस्ट्री दैट्स ऑल अबाउट विनिंग कस्टमर ट्रस्ट। हाउ डू यू विन दैट कस्टमर ट्रस्ट एंड हाउ डू यू एंश्योर कि ये पूरा जो आप मूवमेंट का ट्रांजैक्शन जो हो रहा है उसमें हर स्टेज पे द कस्टमर इज विद यू एंड ट्रस्ट यू विद देयर बिलोंगिंग्स। हाउसहोल्ड क्लाइंट्स का जो हमने जिस तरह का एक विश्वास जीता है वो सबसे बड़ी चीज़ क्या, हाउसहोल्ड क्लाइंट को क्या चाहिए, एक सस्ता चाहिए, दूसरा उसके दिमाग में ये आना चाहिए कि मेरा सामान जिसको मैं दे रहा हूँ वो मेरे सेफ हैंड में है, तो दो ही चीज़ उनके पास ज़्यादा रहती है, सस्ता क्योंकि हम लार्जेस्ट मूवर है, हमारे अपने फ्लीट्स हैं, तो हमारे से सस्ता कोई हो ही नहीं सकता, तो वो एक सस्ता मैटर हो गया, दूसरा वो चाहता है कि मैं मेरा सामान जिसके हाथ में दे रहा हूँ वो मेरा सामान सेफ है। सेफ का मतलब हम हर क्लाइंट को कहते हैं कि आप जितना भी जो अपना सामान हमारे को दे रहे हैं इस सामान के बाद आपका ही ताला लगाओगे, आप ही चाबी इसकी अपने पास रखोगे और डेस्टिनेशन पे जाकर आप ही अपना ताला खोलोगे।
So going forward, what is your vision for the company? आप इसको अगले 5-10 सालों में कहाँ लेकर जाना चाहते हैं? हमने जब ये अभियान चलाया कि we'll do the transshipment, एक जो हमारा सबसे बड़ा पेनफुल एरिया इंडस्ट्री का, और उस पहल में हमने कहा कि transshipment को आने वाले टाइम में अग्रवाल पैकर्स मूवर्स लिमिटेड जीरो कर देगी, और जीरो कर देगी तो एक 40,002 crore का जो नुकसान हो रहा है वो भी धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाएगा। जब कम होना शुरू हो जाएगा तो मेरे क्लाइंट बढ़ने शुरू हो जाएंगे, और वो सब जब ही होगा जब मेरे पास पोर्टेबल क्यूब्स होंगे। एज ऑन टूडे आई स्टार्टेड विद 2,000 क्यूब्स, दिस क्यूब्स विल बी गोइंग इन द नंबर्स, लाइक 10,000 क्यूब मेरे पास जिस दिन हो गए, दैट विल टेक 2 to 3 years। सो 10,000 क्यूब होने के बाद जब यदि मैं कहता हूँ तो मेरा जो रेवेन्यू है इट विल गो मोर देन 2,000 crore ऑन द ग्रोस, तो मैं 2,000 crore का बन जाऊँगा। 42,000 crore की जो रेवेन्यू जो लॉस का है विट इज रिड्यूस टू 30,000 crore आ जाएगा। मेरा परिवार जो 5,000+ पीपल है दिस विल गो 10,000। 103 branches है इट विल गो 200। 62 countries है दैट गो 100 countries। 100 countries में मेरा प्लस हो जाएगा, और जो 1,200 trucks है दिस आल्सो गो 3,000 trucks। ये मेरे नेक्स्ट 3 years के प्लान है। थैंक यू वेरी मच सर, नाइस टू टॉक टू यू। Ramesh Agarwal has been the backbone of the success of Agarwal Packers and Movers. With his defense background as an airman with the Indian Air Force, he has managed the company in a strategic and disciplined manner, bringing in innovation every step of the way to improve the services offered. His consistent determination and vision have made Agarwal Packers and Movers a household name today. So that was the inspiring journey of one man who has built a business successfully and is impacting lakhs of lives today by making their movement and shifting processes easier and effortless. That's all we have on the show today. Thanks for joining us. Hope you enjoyed this episode of Incredible Achievers, Brands and Leaders. Until next time, it's goodbye.